अरे क्या हुआ, तू इतना थका हुआ लग रहा है? पापा आज मिस ने बहुत सारा होमवर्क दे दिया है और आज उन्होंने एक्स्ट्रा क्लासेस भी रखा है। समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। तो मैं तेरे लिए कुछ खाने को बनाऊं? पापा मेरे पास सिर्फ 2 मिनट बचे और आप 2 मिनट में क्या ही बना लोगे? बना लूंगा ना। पापा मुझे मैगी नहीं पसंद। अरे बाबा मैं मैगी नहीं बनाऊंगा, चटपटा बनाऊंगा। छोटे छोटे तमाशे जैसे पानी बतासे हाथों से ना जाने दे। हाले हाले घर के चले थोड़ी खुशी के थोड़ी हवा तो आने दे। दबे दबे पाँव जरा चले आओ, ये पल मिलेंगे कहाँ। पापा 2 मिनट में इतना अच्छा कौन बनाता है? तेरा बाप।